أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد كه ديجيه هو الله أحد يكتا ہے اکیلا ہے اللہ الصمد اللہ بے نیاز ہے لم یلد نہیں جنا اس نے کسی کو ولم یولد اور نہ وہ جنا گیا ہے ولم یکل لہ کفوا احد اور نہیں ہے اس کا کوئی ہمسر الحمدللہ ہمارا دور تفسیر کا اختتامی سبق ہے ہم نے آغاز کیا آج سے 50-55 دن پہلے اور آج اختتامی مراحل میں ہیں محض اللہ کا کرم ہے اور اس کا فضل ہے کہ مادہ پرستی کے اس دور میں نفسی نفسی کے اس دور میں اللہ رب العزت نے اپنا خاص کرم کیا اور اٹھا کے اپنی کتاب کے سامنے بٹھا دیا پھر طلباء کرام جو ملک کے مختلف کونوں کونوں سے الگ الگ صوبوں اور ضلعوں سے آئے میرے اس گاؤں میں اور وہ بیٹھ کے رب کا قرآن دن میں 6-7 گھنٹے درس سنتے پھر عصر کے بعد ظہر کے بعد مغرب کے بعد عشاء کے بعد اس کو دہراتے تکرار کرتے میں نے ان کی لکھی ہوئی کاپیاں دیکھی پھر کل رات کو میں نے ان کو گفتگو کرتے ہوئے یہاں دیکھا آپ یقین کریں بہت خوشی ہوئی مجھے بہت تسلی ہوئی کہ چلو الحمدللہ ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کا ایک ایسا سرمایہ ہو جو وہ اگر آرام سے بیٹھ بھی جائے تو آمدنی جاری رہے تو الحمدللہ یہ سارے یہ میرے لیے صدقہ جاریہ ہیں اور یہ ماشاءاللہ سارے قابل طلباء اور علماء اللہ نے دیے انہوں نے لکھا اللہ سب کو کامیابی عطا فرمائے میں اختصار کے ساتھ بغیر کسی تمہید اور لمبی چوڑی گفتگو کے مختصر سا ترجمہ کرتا ہوں سنیے کل کے درس میں ہم نے جو آخری سورت پڑھی تھی اس کا نام تھا سورۃ اللہب کیا نام تھا اس کا تو لہب میں کیا تھا کہ اللہ نے اس سے پہلی سورت میں فرمایا میرا پاک پیغمبر اذا جاء نصر اللہ جب اللہ کی مدد آ جائے گی فتوحات کے دروازے کھل جائیں گے اور آپ کو ستانے والے دشمن کو میں ہلاک کر دوں گا جیسے ابو لہب کو ہلاک کر دیا ہے آج کے درس میں فرمایا جب دشمن بھی ہلاک ہو گیا جب فتوحات سے بھی نواز دیا تو پھر آؤ اس اصل مقصد کی طرف اصل مسئلے کی طرف اور وہ ہے اللہ کی توحید کا پرچار کرنا تو آؤ اس مسئلے کی طرف تو سورۃ الاخلاص کا دعویٰ یہی ہے کہ اللہ کی توحید خالص کا بیان اور مشرکین کی فرقوں کی تردید ہے اس سورت میں اللہ اکبر سنیے فرمایا مکی سورت ہے نزول کے اعتبار سے اس کا نمبر 22 ہے سورۃ الناس کے بعد نازل ہوئی فرمایا قل هو الله احد کہہ دیجئے وہ اللہ ایک ہے ہوا ضمیر کس طرف راجع ہے
अल्लाह की तरफ, तो पीछे मर्जा जिक्र ही नहीं है। तो मैंने आपको पिछले साल पढ़ाया कि छह चीजें ऐसी हैं कि उनकी तरफ पीछे मर्जा जिक्र किए बगैर भी जमीर लुटा दी जाती है। उसमें एक है अल्लाह, एक है रसूलुल्लाह, तीसरे हैं कुरान, चौथी चीज है तलवार, पांचवी चीज है महबूब। शायर महबूब का नाम पीछे शेर में ना भी लेता हो, जमायर राजे करता रहता है। और नंबर छह मुसन्निफ। ठीक है जी, तो जमीर का मर्जा मुतायन है। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए वो अल्लाह अकेला है, यकता है। या ये जमीर जमीर शान है। कौन सी जमीर है? और जमीर शान का मकसद क्या होता है कि माँ बाद की अहमियत और शान को बयान करना, जो बाद में आने वाली बात है। और वो क्या है? कुल, कह दीजिए हुवल्लाहु अहद, शान ये है कि अल्लाह एक है, शान ये है कि अल्लाह एक है। अल्लाहु समद, ये क्यों कहा कि अल्लाह एक है? क्योंकि एक रिवायत में आता है नजरान से ईसाइयों का वफद आया, और एक रिवायत में आता है कि मुशरिकीन मक्का ने सवाल किया, और सवाल क्या था? इन सब लना रब्बा का, हम जिनको रब मानते हैं उनका वालिद भी बताते हैं, बेटा भी बताते हैं, माँ बताते हैं, जिन्स बताते हैं, फिर उसका मादा तखलीकी बताते हैं, ये सोने का है, चांदी का है, पत्थर का है, गारे लकड़ी मिट्टी का है। तो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिस जात की तरफ हमें दावत देते हैं वो किससे है? अमिन हजरिन अम मिन शजरिन अम मिन फिज्जतिन औ ज़हबिन, वो सोने का बना हुआ है, चांदी का है, लकड़ी पत्थर गारे का बना हुआ है। उनका सवाल आया और अल्लाह ने अपना तारुफ खुद करवा दिया। फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद, कुल मेरा पैगंबर कह दीजिए। क्या कहा? और कुल आप जानते हैं ना, ये मेरे ख्याल से कोई माजी का सीगा होगा। हाँ, किसका? अमर का सीगा है। क्या है? कुल, कह दीजिए, अमर का सीगा है। मालूम होता है कि सूरतुल इखलास का आगाज अमर से करके बता दिया मेरा पाक पैगंबर। आगे जो मसला बयान होना है इसका पहुंचाना आप पर फर्ज है। यहाँ पर क्या है? फर्ज है वजूब के लिए। तो इतनी अहमियत है। कुल हुवल्लाहु अहद, लोग पूछते हैं कि रब का नसब बयान कर, सिफात बयान कर, सिफ लना रब्बा का। तो सुनिए अल्लाह फरमाते हैं हुवल्लाह, वो अल्लाह जिसके बारे में तुमने पूछा, अहदुन, वो क्या है? बोलो जोर से, क्या है? एक है, अकेला है, यकता है। अब आप कहेंगे अकेला तो आप में से हर एक अकेला है जी, अहमद जमशेद एक ही है, आप में से हर एक है, दो तो नहीं। तो फिर अल्लाह एक है क्या मतलब है? हम एक हैं लेकिन मोहताज हैं। क्या हैं? हर एक हम में से दूसरे का मोहताज है। वो एक है लेकिन किसी का मोहताज नहीं है। दूसरा मतलब, हम एक हैं लेकिन मखलूक होने में, अपनी जात हैसियत में एक हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन अल्लाह एक है उलूहियत में, रुबूबियत में, खालिकियत में। माना क्या है? अल्लाहु अहद, वो अल्लाह अकेला है, यकता है।
दूसरे मकाम पे कुरान ने वाहिद का लफ्ज जिक्र किया लिमनिल मुल्कुल यौम, जब अल्लाह कयामत में पूछेंगे आज के दिन किसकी हाकिमियत है, आज के दिन किसकी बादशाहत है, तो जब कोई जवाब नहीं देगा अल्लाह खुद ही फरमाएंगे लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, अकेले अल्लाह ही की बादशाहत है। तो उधर वाहिद और इधर क्या जिक्र किया, अहद जिक्र किया। ज्यादा फर्क इमाम राजी इमाम आलूसी ने तो बहुत सारे जिक्र किए, सादा सी बात, वाहिद वो है जो सिफात में यकता हो और अहद वो है जो जात में यकता और अकेला हो, तो दोनों को मिलाओ अल्लाह वाहिद भी है अल्लाह अहद भी है, यानी वो जात में भी यकता है और अपनी सिफात में भी यकता और तन्हा है। अल्लाहु अहद अल्लाहु समद, अल्लाह बेहाजत है, क्या है अल्लाहु समद अल्लाह बेहाजत है, क्या मतलब है, यानी सारी मखलूक हाजत मंद है, एक ही जात है जिसको किसी हाजत की जरूरत है, वो किसी हाजत का मोहताज नहीं है। अल्लाहु समद, और फिर अजीब लफ्ज जिक्र किया है अल्लाहु समद, मुब्तदा भी मारफा और खबर भी मारफा, और आप जानते हैं जब मुब्तदा और खबर दोनों मारफा हो जाएं, अस्समद का अल्लाहु समदुन नहीं कहा बल्कि क्या कहा अल्लाहु समद का, जब खबर को मुअर्रफ बिल्लाम कर दिया तो खबर मारफा हो जाए तो माना तख्सीस का हसर का पैदा होता है, तो माना करो अल्लाहु समद के अल्लाह ही बेहाजत है, सिर्फ ये नहीं कहना कि अल्लाह बेहाजत है, नहीं अल्लाह ही बेहाजत है, उसके सिवा कोई बेहाजत हो सकता, चाहे नबी हो चाहे वली हो चाहे कोई और मखलूक हो, अल्लाह का कलीम है लेकिन क्या कहता है मदीन तक सैकड़ों मिलो किलोमीटर का सफर तय करके अल्लाह का कलीम पहुंचता है मूसा अलैहि सलाम, और पानी पिलाने के बाद लड़कियों के जानवरों को साए में आके बैठ के क्या कहता है रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर, अल्लाह जो तू मेरी तरफ कोई खैर नाजिल करे तो इन्नी फकीर मैं क्या हूं, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फकीर, तो अल्लाह का कलीम है बड़ा ही अजीम है लेकिन रब का क्या है फकीर है, और ये तो कलीमुल्लाह है, अल्लाह फरमाते अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ओ कायनात के लोगों कोई शाह है कोई गदा है कोई अमीर है कोई गरीब है कोई फकीर है कोई जैसा भी है सारे के सारे अंतुमुल फुकराओ, तुम सारे मोहताज हो अल्लाह के, और एक ही जात है कि वो मोहताजगी से क्या है पाक है। और समद का माना करते हुए दिल था लेकिन क्या करें, आज मेरा इरादा था सुबह 8 से मैं शुरू करूं और 3-4 घंटे में सूरह इखलास पे बोलूं, ये मेरा ही लिखा हुआ, मैं बहुत सारी चीज़ें कोशिश की है कि मैं तुलबा को हवाले इस पे बोलूं लिखूं, लेकिन चूंकि आवाम भी है रोज़ा भी है आप इतना बैठ भी नहीं सकेंगे, आप कहेंगे मौलवी तो फारिग लोग होते हैं काम काज तो इनका होता नहीं है तो लगे रहेंगे, तो कहीं ऐसा ना हो, इसलिए इख्तिसार के साथ अस्समद इमाम रईसुल मुफस्सिरीन हजरत मौलाना हुसैन अली अलवानी रहमहुल्लाह माना करते हैं अस्समद का, वो कहते हैं सादा उर्दू की बोली में कि अस्समद उसको कहते हैं कि किसी शख्स का
किसी का किसी वक्त किसी भी जगह उसके बगैर काम ना चल सकता हो और उसका काम हर जगह हर वक्त हर के किसी के बगैर खूब चलता हो। समझ आ गई? सादा सा लफ्ज इस्तेमाल किया है अल्लाहुस्समद। और मौलाना शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी रहमहुल्लाह तफसीर मूज़िहुल कुरान में माना करते हैं अल्लाहुस्समद अल्लाह निराधार है। क्या माना करते हैं? निराधार है। सैयद अताउल्ला शाह बुखारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं मैंने कहा ये निराधार पता नहीं किसको कहते होंगे। जेल में था कुरान लिए एक हिंदू पंडित के पास गया। मैंने कहा पंडित जी आपकी बोली में निराधार किसको कहते हैं? कहने लगा आपका क्या मसला फंस गया? मैंने कहा मेरा मसला फंसा हुआ है आप बताएं। कहने लगा वो कि हमारे हमारी बोली हिंदी में हम अपने गांव इलाके में निराधार उस शख्स को कहते हैं कि पूरा गांव उसका मोहताज हो और वो गांव में किसी का मोहताज ना हो। शाह जी फरमाते हैं मैं झूम गया। मैंने कहा पंडित जी तेरा गांव का सरदार क्या निराधार होगा? वाकई शाह अब्दुल कादिर ने ठीक कहा कि निराधार तो अल्लाह है कि सारी मखलूक उसकी मोहताज है और वो मखलूक में किसी का मोहताज नहीं है। और इमाम इब्ने कसीर इमाम राजी रहमहुल्लाह समद का माना करते हैं कहते हैं अस्समदुल्लज़ी युस्मदु इलैहि फिल हवाइज। ओ कायनात के लोगों समद उस जात को कहते हैं कि जिसकी तरफ हाजतों में रुजू किया जाता हो। हाजतों में तो सच बताओ हाजतों में जरूरतों में परेशानियों में रुजू का मर्जा कौन है? अल्लाह है। तो अल्लाहुस्समद कह के इशारा कर दिया लोगों तुम्हें जरूरत पड़ जाए रुजू अल्लाह ही की तरफ करो। और आपको एक बात बताऊं तकरीबन 38 से जायद लगभग बातें मुफस्सिरीन ने यहाँ जिक्र की हैं कि ये समद का मतलब क्या है। तो इमाम राजी रहमहुल्लाह तफसीर कबीर में बड़ी अच्छी बात लिखते हैं कहते हैं कि क्योंकि आपको मुश्किल हमारे लिए है जैसे अभी मुफ्ती फैजुल्ला साहब ने बताया कि कुरान किसका कलाम है? अल्लाह का कलाम है। तो अल्लाह के कलाम को मखलूक के कलाम में डालना ये हमारे बस की बात है नहीं भाई। एक बंदा इधर पश्तों में तकरीर करे आपको कोई बंदा खड़ा करके कहे जी ये घंटे में पश्तों में बोलेगा आप इसका उर्दू तर्जमा उधर करते जाओ हिंदी में पंजाबी में तो बंदे पे पसीने छूटते हैं। तो क्या इंसान अल्लाह की तर्जमानी कर रहा है? ये आसान काम है अल्लाह की तर्जमानी करना कमाल अरबियत में। तो इमाम राजी रहमहुल्लाह फरमाते हैं समद वो होता है यशमलो हाजल इस्मो ये इसम जो है ये शामिल है किस बात को? कौनुहु तआला हय्यन आलिमन मुरीदन कादिरन मुतकल्लिमन समीअन बसीरा। कि अब समद किसको कह सकते हैं? कहते हैं समद उस जात को कहेंगे जो हय्यन जिंदा हो आलिमन हर चीज का इलम रखने वाला हो मुरीदन यानी फ़ालुल लिमा युरीद हो जो इरादा करे कर गुजरता हो और मुकादिरन कादिर मुतलक हो मुतकल्लिमन बोलने वाला हो समीअन हर एक ही हर जगह से हर वक्त सुनने वाला हो बसीरन हर एक को हर वक्त हर जगह में देखने वाला हो। कहते हैं ये सात बातें आठ जिसमें जमा हो जाए वो समद होता है। तो अब आप उर्दू में कोई ऐसा लफ्ज बता सकते हैं जो इन आठ को जमा कर सकता हो? ये इसी का कमाल है कुरान का। और आपको ये भी बता दूं सूरत इखलास की ये खुसूसियत है कि असमद ये पूरे कुरान में कहीं नहीं आया। पूरा कुरान खंगाल लो कहीं भी नहीं आया अल्लाहुस्समद सिर्फ और सिर्फ किस सूरत में आया है?
और इसी सूरत में आए। और मुफस्सिरीन ने लिखा है कि एक वजह ये इस लफ्ज असमद की है कि अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के मजमे में आके कहते हैं अयाजिज़ु अहदुकुम अन यक़रा कुल्ल लैलतिन सुलुसल कुरान, क्या तुम में से कोई इस बात से आजिज है कि हर रात कुरान का तीसरा हिस्सा पढ़ करके सोए। साहबा परेशान हो गए कि 10 पारे हैं तीसरा हिस्सा, तो रोजाना रात को 10 पारे कौन पढ़ सकता है। अब अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद तादिलु सुलुसल कुरान। सूरह इखलास पढ़ के फरमाया कुरान के तीसरे हिस्से के बराबर है। तो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कौन सी बात है जो इन चार आयतों को कुरान के 10 पारों के बराबर करती है, कौन सी बात है उसमें। तो एक कौल यह है कि असमद नाम की वजह से, किस नाम की वजह से, असमद नाम की वजह से। अल्लाह हू अकबर। और आपको बताऊं बाबा चिलासी साहब एबटाबाद वाले बहुत बड़े आलिम हैं, आरिफ बिल्ला हैं, बहुत सारी किताबों के मुसन्निफ हैं। वो फरमाते हैं अस्माउल हुस्ना पे तहकीक करते हैं अपनी किताब में कि अल्लाह के नामों में फिर अस्माउल हुस्ना में इसमें आजम क्या है। तो वो आयात वो रिवायात इकट्ठी करके वो कहते हैं अल्लाह का इसमें आजम इन पांच नामों से बाहर नहीं है। बातें सारी नकल करके कहते हैं इन पांच से बाहर कौन से, कहते हैं या अल्लाह हो या रहमान या रहीम हो या समद हो या हय्यो या कय्यूम। समझ आ गई, या अल्लाह हो या रहमान या रहीम हो या समद हो या हय्यो या कय्यूम। तो इसमें आजम और समद भी अल्लाह का क्या है, इसमें आजम है। फरमाए अल्लाहु समद वही बेनियाज है, लम यलिद अल्लाह लम यलिद उसने किसी को नहीं जना, यानी उससे कोई औलाद पैदा नहीं। रद कर दिया मक्के के मुशरिकों पर जो कहते हैं फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं, रद कर दिया यहूदियों पर जो कहते हैं उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, रद कर दिया ईसाइयों पर जो कहते हैं ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। फरमाया लम यलिद उसने किसी को जना नहीं है, वलम यूलद और न वो जना गया है, यानी कोई उसका वालिद नहीं। लम यलिद कोई उसका वलद नहीं, लम यूलद कोई उसका वालिद नहीं, वो जना भी नहीं गया। तो आप कहेंगे दुनिया में कोई मुशरिक इस बात का कायल नहीं है कि अल्लाह के लिए वालिद है। बेटे बेटियां साबित करने वाले बहुत हैं, लेकिन बाप किसी ने अल्लाह के लिए साबित आज तक। फिर इसका जिक्र करने का मकसद क्या था, मुफस्सिरीन फरमाते हैं मकसद ये है भले कोई कायल ना भी हो, फर्ज करो एक सूरत बन तो सकती है ना कि बेटा नहीं है शायद बाप हो। क्या ख्याल है, कई ऐसे लोग घूमते हैं कि उनकी औलाद तो नहीं है लेकिन वो तो किसी की। तो अल्लाह ने कायल कोई भी ना हो, जब तौहीद बयान की जाए तो गोशा खाली ना रहे कोई। समझ आ गई, कोई सूरत पैदा हो भी सकती थी तो रब ने रद कर दिया। फरमाया लम यूलद उसे जना भी नहीं गया, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद कोई उसका हमसर और शरीक भी नहीं है। आप कहते हैं ना, लोग कहते हैं रिश्ता करो कुफ में, किस में करो, कुफ में शादी करो। क्यों, यानी अगर कोई बंदा जिस लेवल का है लड़की उस लेवल की तलाश करे, कभी कभी ये खानदानी लिहाज से कम हो और लड़की तलाश कर ले ऊंचे खानदान की तो वो इसको घास भी नहीं डालेगी। समझ आ गई, उमूमन घरेलू मामलात को दुरुस्त रखने के लिए कुफ तलाश करो। क्यों, इसलिए कि मखलूक का कुफ मिल सकता है, एक जात है लम यकुल लहू कुफुवन अहद कि उसका कुफ मौजूद
नहीं है। तो निकाह कुफ में होता है, अल्लाह का कुफ है ही नहीं, इसलिए अल्लाह की बीवी नहीं, अल्लाह की औलाद नहीं। लम यकुल लहू कुफुवन अहद, कोई उसका हमसर और शरीक नहीं, हम सिफत नहीं है। क्या नहीं है? हम सिफत नहीं है। इतनी बड़ी तौहीद आपने सुनी और आपने अकीदा दिल में अपना लिया, अब इसकी हिफाजत भी करनी है। तो अल्लाह फरमाते हैं कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, अगर इस खजाने की हिफाजत चाहता है तो हर वक्त मेरी पना में रहा कर। क्या रहा कर? मेरी पना में रहा कर। तो फरमाया कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक। ये जो आखिरी दो सूरतें हैं, सूरतुल फलक और सूरतुन नास, आपको पता है इन दोनों का मजमूई नाम है मुअव्विज़तैन, वाव के कसरे के साथ। क्या नाम है? मुअव्विज़तैन, यानी वो सूरतें कि जो रब का पना लेकर बंदे को देती हैं। समझ आ गई? बंदे को रब के पना में दाखिल करती हैं। तो उनमें एक फलक और एक नास है। एक बड़ी प्यारी सी बात कि सूरतुल फलक में रब की एक सिफत जिक्र की है। क्या जिक्र की गई? एक सिफत जिक्र की गई है और जिनसे पना मांगी गई। फरमाया मिन शर्रे मा खलक, मिन शर्रे गासिकिन इज़ा वक़ब, मिन शर्रे नफासाते फिल उक़द, व मिन शर्रे हासिदिन इज़ा हसद। एक सिफत जिक्र की और चार चीजों की पना मांगी गई है। चार चीजों से पना मांगी गई कि अल्लाह मुझे इनसे पना दे दे, बचा लीजिए। तो फरमाया कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कह दीजिए आऊज़ु, मैं पना में आता हूँ, मैं पना पकड़ता हूँ, बिरब्बिल फलक, सुबह के रब की। किसके? सुबह के रब की। फलक का एक माना अरब अपने मुहावरों में इस्तेमाल करते थे, सुबह को क्या कहते थे? फलक। ठीक है ना? तो रब्बुल फलक का माना क्या करोगे? सुबह का रब। ठीक है? तो सुबह का रब क्यों जिक्र किया? इसलिए इशारा है कि अल्लाह तू अंधेरी रात की चादर को फाड़ के सुबह का उजाला नमूदार कर देता है, तू भी मेरे सीने से जुल्मतों की चादर फाड़ के नूरे तौहीद का उजाला नमूदार कर दे। कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कह दीजिए मैं पना में आता हूँ, बिरब्बिल फलक, सुबह के रब की। और कुरान में ये लफ्ज आए फालिकुल इसबाह, कि अल्लाह सुबह को पैदा करने वाला है, निकालने वाला है। ठीक हो गया? दूसरा माना कि फलक ये बमाना है खलक, ठीक है, और फलक बमाना है मफलूक के है। जैसे खल्क बमाने मखलूक के, बड़ी खल्क आई है, पश्तों में कहते हैं खलक रागली दी, तो खल्क बमाने क्या लेते हैं? मखलूक आई है, तो फलक बमाने मफलूक के है और मफलूक बमाने मखलूक के है। तो माना करो आऊज़ु बिरब्बिल फलक, मैं पना मांगता हूँ बिरब्बिल फलक, मखलूक के रब की। किसके रब की? अल्लाह, सारी मखलूक के रब की पनाह मांगता हूं। और आपको एक अजीब माना जो माना किया है मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमहुल्लाह ने, अल्लामा सिंधी, बड़ा प्यारा माना करते हैं वो। पता है क्या माना करते हैं? वो कहते हैं आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कह दीजिए मैं चीर कर पैदा करने वाले रब की पनाह में आता हूं। तो फलक का माना होता है चीरना, फाड़ना। ठीक है? तो अब इस एतबार से
कहते हैं चीर कर फाड़ कर पैदा करने वाले रब की पनाह में आता हूं। कितना अजीब माना किया है, क्योंकि वो कहते हैं जितनी भी मखलूक पैदा होती है वो कुछ ना कुछ चीज फाड़ के ही वजूद में आती है। बारिश का कतरा बादल फाड़ के निकलता है, जमीन से कोंपल जमीन फाड़ के निकलती है। क्या ख्याल है, चूजा फाड़ के निकलता है। ऐसे लेते जाओ हर चीज। बल्कि अगर मैं कहूं कि एक चीज अदम है, नहीं है, मादूम है, तो वो भी वजूद में आती है, तो अदम का पर्दा फाड़ के वजूद में आती है। समझ आ गई। तो बेरबिल फलक मिन शर मा खलक, हर उस चीज के शर से जो उसने पैदा की है। किस चीज के शर से? हर उस चीज के शर से जो उसने पैदा की है। मिन शर मा खलक, मखलूक के शर से। लेकिन अब यहां अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमहुल्लाह अपनी तफसीर बदाए और तफसीर में एक बात करते हैं। वो कहते हैं यहां मिन शर मा खलक में जो मा है ये उमूम के लिए है या तख्सीस के लिए। तो वो अब ये भी नहीं कह सकते उमूम के लिए, और ये भी नहीं कह सकते कि नहीं उमूम के लिए नहीं है, ये सिर्फ खास के लिए। तो बताए दरमियान में एक जुमला निकाल दिया, मजा ही आ गया। वो कहते हैं अगर को मैं कहूं कि जी खास, तो खास तो फिर बहुत सारी चीजों के शर से पनाह मांगी। अगर कहूं कि आम है तो आम भी नहीं हो सकता, क्योंकि ऐसी भी मखलूकात हैं कि मखलूक हैं लेकिन उनमें शर नहीं है। नबियों में शर नहीं, खैर ही खैर है। फरिश्तों में शर नहीं, निरी खैर ही खैर है। अल्लाह ये सारी चीजें पैदा, जन्नत क्या है? निरी खैर ही खैर है। तो अब माना वो कहते हैं ये है उमूम के लिए, लेकिन उमूम में तकयीद के लिए है, उमूम में तकयीद के लिए। तो अब वो कहते हैं माना यूं करो कि हर वो चीज जिसमें शर है और रब ने उसको पैदा किया है, अल्लाह हमें उसके शर से बचा दे। जिस जिस चीज में शर है और उसको रब ने पैदा किया है, अल्लाह हमें उनके शर से बचा दे। वमिन शर गासिकिन इज़ा वक़ब, और फिर वो कहते हैं ये लफ्ज इतना आम है मेरा दोस्त, वो इतना आम है कि अल्लाह ने जहन्नम पैदा की है तो तू जहन्नम के शर से भी पनाह मांग रहा है, तू कब्र बरज़ख के अजाब उस शर से भी पनाह मांग रहा है, तू खात्मा बिसू बुरे खात्मे के शर से भी पनाह मांग रहा है, अजाब उनसे भी शर उनके शर से भी क्या मांग रहा है? पनाह मांग रहा है। बल्कि क़यामत के दिन के शर से भी, क्योंकि क़यामत का दिन कैसा है कि शर्रुहू मुस्ततीर, उसका शर तो फैला हुआ है। तो इतना आम लफ्ज है, पर मैं मिन शर मा खलक व मिन शर गासिकिन इज़ा वक़ब, अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए। तो मेरा दोस्त, रात को अल्लाह ने पैदा किया कि नहीं किया? तो मा खलक में रात नहीं थी दाखिल, फिर अलग क्यों जिक्र किया? तो कहते हैं तख्सीस बाद तामीम। क्या? पहले आम किया, अब रात को खास इसलिए किया कि रात शरों की आमाजगा है, रात मरकज है तमाम शुरूर का। शर के फैलने के लिए लोग रात ही का इंतजार करते हैं, यहां तक के अरब कहते हैं अल्लैलो अख्फा लिलवैल। ये मकूला याद है, अल्लैलो अख्फा लिलवैल। भाई लैल तो वैल है, हर शर को अपने अंदर लिए हुए हैं। और अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब सूरज गुरूब हो जाए तो बिस्मिल्लाह के साथ अपने घरों के दरवाजे बंद किया करो, क्योंकि शयातीन मुंतशिर होते हैं। फरमाया अपने बच्चों को अंदर कर लिया करो। ये शयातीन के घूमने का क्या होता है? वक्त तो होता है, ठीक है ना, खासकर गुरूब आफ्ताब, जब सूरज गुरूब हो जाए। क्यों? रात शुरू होती है,
शुरूर निकलना शुरू कर देते हैं। चोर चोरी के लिए रात का इंतखाब करता है, कातिल कत्ल के लिए रात का इंतखाब करता है, राहजन डाकू रात का इंतखाब करता है, यहाँ तक कि डॉक्टर और हकीम कहते हैं बीमारियां और जरासीम रात को ज्यादा फैलती हैं। ऐसा है कि नहीं? दिन की रोशनी में धूप में जरासीम मरते हैं। आप किसी बीमार से जाके पूछ लो कि दिन तो वो गुजारा कर लेता है, रात को कैसे गुजारता है, ये किसी बीमार से पूछ। तो खास तौर पर जिक्र किया मिन शर गासिकिन इज़ा वक़ब, अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए। फरमाया वा मिन शर नफ़ासात फिल उक़द, ये दूसरी तामीम तख्सीस है, एक तख्सीस, अब दूसरी तख्सीस। फरमाया मिन शर नफ़ासात फिल उक़द, गिरो में फूंकने वालियों के शर से। ये कौन सी होती है? तो मुफस्सिरीन का एक तबका कहता है कि ये वो ख्वातीन हैं कि जो तावीज गंडे करवाती रहती हैं, समझ आ गई है, और गिरों में फूंकती हैं। और नफासात इसलिए भी कहा कि उमूमन इस काम में सबसे ज्यादा पेश पेश कौन होती हैं? बस औरतों को अल्लाह करे को तावीजगार नजर ना आए, किसी गली कूचे मोहल्ले में लग पता जाए तो सबसे पहले उसकी तशहीर करने वाली कौन होती हैं? औरतें होती, दूसरे को, तीसरे को जाके तो सबको। और अब तो ये मामला इस हद तक बढ़ चुका है कि लोगों ने इसके लिए बाकायदा सीटें बना ली हैं, ठीक है ना। एक जगह मैं गया, मेरी रात को गाड़ी खराब हो गई थी, तो हमने गाड़ी, बारिश थी, बारिश कह रही है आज न बरसूं तो कब बरसूं, गाड़ी खराब है। अब रात के 12 बज रहे हैं, हम कहाँ जाएं? वहां सड़क पे कर दी, एक शख्स हमें ले गया, आओ मेरे पास रात रहते हैं। हम वहां उसके पास रात रहने चले गए। जो ही रात गुजारी, सुबह हुई, तो अब हम कहते हैं गाड़ी ठीक हो भाई से, मैंने कहा तो फिर चलते हैं। उसने एक लड़का भेजा नाश्ता, नाश्ता करने के बाद कहता है जरा इधर आओ, उनसे कहो। जब मैं नीचे उतरा दूसरी मंजिल से, तो थोड़ा आगे गए तो देखो तुम बार लोगों का हुजूम है। अल्लाह खैर करे, कौन है? कहते आओ ले जाओ। अंदर जब गए तो वो एक छोटा सा कमरा है, उसमें बिल्कुल ऐसे उसने मसनद बैठा बनाई हुई है, टेबल लगा हुआ है, टेबल के नीचे खाने लगे हुए हैं, ऊपर बड़े दथियां ऐसे बंडल पड़े हुए हैं, बाहर टिकट तकसीम करने वाला खड़ा है, हाँ पांचवें नंबर आ जाए, चौथे नंबर वाला आ जाए, ठीक है ना। औरतें और मर्द, एक अजीब समा बना हुआ है। जब गए तो वही आदमी अंदर सीट पर बैठा हुआ है। ये भी काम करता है, अब वो लगा हुआ है। औरत आती तो कहता है बाजू नंगे करो, पेन से इधर निशान, इधर निशान, अब नाप रहा है काला जादू है, आप पे काला नहीं पीला है, रंग भी इसको मालूम है, ठीक है ना। ये शुरू है काम, और अब लिखने में भी तो टाइम लगता है। तो इतनी चीजें बाकायदा, जिस तरह आप होते ना रसीदें बनवा लें, इतनी बंडल, ये लो ये लो, आपका इलाज होगा लेकिन आपको अस्पताल में दाखिल होना पड़ेगा जी। मैंने कहा अल्लाह करे अस्पताल भी दे। कहते हैं जी साथ ही छोटा सा एक सुराख है दूसरे कमरे का, उसमें आवाज देता है मरीज आ रहा है 500 दफा सूरह मुज़म्मिल। अब उसको खातून को अंदर भेजा, उधर दो चार हाफिज हैं, ठीक है ना, तैयार हुए हैं। जैसे ही उसको मरीज गए तो शरला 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 गरला गरला स्टार्ट हो गए, चार एक ही टाइम पे, ठीक है ना, और उसको दम कर रहे हैं। कहते हैं 500 आई जी, कितना है? आपकी फीस 15,000 हो गई है, ठीक है ना। हम लोगों ने तो इसको क्या समझ रखा है, एक पूरा एक तरतीब। फिर जब वहां से निकले बाहर आता हूं तो दरवाजे के बाहर एक मोची भी बैठा हुआ है, ये क्यों? वो पूछता है हर जाने वाले, जी तावीज मिला है? जी मिला है। हजरत ने क्या कहा है, इसको सोने के अंदर पैक करना है, चांदी में करना है, या इसको चमड़े की जल्द करनी है, या रेगजीन की? अब वो नीचे स्टैंप लगा रहा है, बस बनाए जा रहा है, पैसे वो भी वसूल किए जा रहे हैं। मेरे दोस्तों ये आयतें पढ़ो, इन सारे ठगों से क्या हो जाओगे, बच जाओगे। ये पढ़ लो। मुसीबत क्या है हम लोगों में, रब कहता है पढ़ो, और हम वो जो काम पढ़ने का होता है वो
हम कहते हैं मौलवी मुर्दे भी बख्शाए, मौलवी ऐसा काम करे लगा दे इधर लटका दे इधर लटका दे, ठीक है ना। किसी ने फेसबुक के ऊपर एक तस्वीर लगाई थी, किसी की गाड़ी खराब थी तो वो इंजन नीचे सर नीचे किया हुआ है और पीछे से उसका कुर्ता जो है वो ऊपर उठा हुआ है, ठीक है ना। तो उसने बिल्कुल जो है सुरीन के ऊपर तावीज लटकाया हुआ है, तो किसी ने तस्वीर ले ली देखी होगी, तो कहता है जी भाई अगर तावीज आगे ना काम कर सकता हो तो इधर भी बांधा जा सकता है। फिर किसी ने कहा ये किस काम के लिए हो सकता है, मैंने कहा इसके नीचे लिखो यार ये कोई कब्ज कुशा ही होगा। हम किस तरफ चल पड़े, आओ मेरे दोस्तों, फरमाया मिन शर्र नफासात फिल उकद, गिरो में फूंकने वालियों के शर से। और बाज उलमा कहते हैं नहीं, नफासात मुअन्नस का सीगा ना बनाओ बल्कि ये सिफत है। क्या है? अब सिफत किस चीज की है? मिन शर नफूस नफासात, उन नफ्सों के शर से, अन नफासात जो फूंकने वाले हैं। अब सिर्फ औरतें नहीं, जो मर्द भी ये काम करते हैं उनके शर से। व मिन शर हासिदिन इज़ा हसद, उकद गिरो में, ठीक है ना, धागों में गिरे, कपड़ों में गिरे लगा रहे हैं। यहाँ खलबट का एक बंदा मुझे मिला, कहते हैं हजरत मैंने कब्रिस्तान में तमाशा देखा है। मैंने कहा क्या देखा है? कहते हैं जी एक दफा शाम का कोई वक्त था तो मैंने एक शख्स को देखा है कब्रों को चेक कर रहा है, कभी ये को दूसरे को। मैंने कहा दुआ तो ये भी नहीं कर रहा, और ही काम है, कोई हाथ में कोई चीज ली हुई है। तो तलाश करते करते जब उसने मुझे देखा तो मैं उसकी तरफ बड़ा भाग गया, वो चीज फेंक के कहते पास गया। मैंने कहा यार कोई बम ना हो। शापर से जब उसको निकाला तो वो बकरी का सर है। कहते हैं बकरी का सर मैंने देखा कटा हुआ, सींग से ऐसे पकड़ा उसको तो देखा तो उसके होंठ भी सिले हुए हैं, उसका मुंह धागे से सिला हुआ है। मैंने कहा अल्लाह खैर ये क्या करे, धागा मैंने काटा, मुंह उसका खोला तो कहते हैं जब खोल के देखा तो अंदर बकरी की जबान के नीचे तावीज रखा हुआ है। ये हिंदू सिख नहीं कर रहा था, ये कौन कर रहा है? ये मुसलमान इस काम पे पड़ गए। और उसको तलाश किस चीज की जगह को, कैसी जगह तलाश करे? कोई टूटी हुई कब्र मिल जाए कि ये मैं जाके क्या कर दूं, वहां दफन कर दूं और फेंक दूं। हम इन चीजों में मुबतला हैं। आओ फरमाया मिन शर्र नफासात फिल उकद, और एक उकद का माना मौलाना उबैदुल्ला सिंधी रहे मौला करते हैं, वो कहते हैं उकद उन चीजों को कहते हैं जिसको बंदा गिरा बांध के दिल में रखता है। क्या गिरा लगा के? तो अकीदा भी उसी से है, अकीदा भी कि ये पुख्ता गिरा लगा के आप उसको दिल में बांध लेते हैं। तो शैतान क्या करता है? नफासात फिल उकद, ओ तेरे मजबूत अकीदे वाले गिरे में फूंके मारता रहता है, वसवसे शुकूक डालता रहता है ताकि वो तेरा दिल वाला मजबूत गिरा खुल जाए और तू गुमराह हो जाए। फरमाया उनके शर से भी। और मेरे शेख कहते हैं कि उकद से मुराद मोमिनीन की इज्तिमाईयत है, इत्तेफाक है कि मुसलमान सारे मुत्तफिक होते हैं और बाज लोग बरादरियों में खानदानों में घरों में ठेका लिया हुआ होता है उन्होंने इस काम का। दो भाइयों को इकट्ठे नहीं रहने देना, ठीक है, बाप बेटे को इकट्ठे नहीं रहने देना। सुबह जो ही नमाज पढ़ते हैं ना तो वो इस कार्य खैर के लिए निकल पड़ते हैं, आज किसका घर उजाड़ना है, ठीक है ना। तो दिन चाय जिसके पास पी उस खुसड़ करके उसके कान भर दिए, उसको लड़ा दिया। दोपहर का खाना जिधर खाया उधर फसाद, शाम का तो ये मकसद ही उसका। तो अल्लाह आपको ये सिखाते हैं ये दुआएं पढ़ो तो ऐसे लोगों के शर से क्या रहोगे, बचे रहोगे, महफूज रहोगे। व मिन शर हासिदिन इज़ा हसद, हासिद के शर से जब वो हसद करने लगे। किसके शर से? हासिद के शर से जब वो हसद करने लगे। देखो पीछे किसी के साथ फेल नहीं जिक्र किया लेकिन हासिद के साथ आगे क्या जिक्र कर दिया, इज़ा हसदा। क्यों? हासिद दो किस्म का है, एक वो है कि उसका हसद अंदर पड़ा है,
उसके तकाजे पे अमल नहीं करता। भाई पढ़ा है तो उसके हसद की उसी को क्या है तकलीफ है, जलता है जलता रहेगा। लेकिन आपने पना कब मांगनी, इजा हसदा, जब वो उस अंदर के हसद के तकाजे को पूरा करने पे उतर आए, आपके लिए खड्डा खोदने लग जाए, आपकी बेड़ी में बट्टे डालने लग जाए, ठीक है ना, तो फिर आपको लफ्ज बताया कि आप क्या करें, मिन शर हासिदिन इजा हसद। इस बीमारी में बड़े बड़े लोग मुब्तला हैं, बड़े बड़े परहेजगार मुब्तला हैं, बड़े बड़े तहज्जुद गुजार हाजी और नमाजी मौलवी और मुफ्ती और अल्लामे मुब्तला हैं। समझ आ गई, ये हम इस हमाम में सारे ही नंगे हैं, समझ आ गई, ये हमारी कमजोरी है। कहते हैं शैतान ने बहुत सारी चीजों पे बार रखा हुआ है, ठीक है ना, तो किसी ने कहा क्या बेचने जा रहे हो, कहते जी इस पे मकर रखा हुआ है, ठीक है ना, तो दूसरे गधे के ऊपर देखा तो एक और बोरा भरा हुआ है, कहा ये बोरा किधर लेके जाए, कहने लगे जी इस पे हसद रखा हुआ है, तीसरे बोरे पे कुछ और चीज है, एक लतीफा है लेकिन बड़े काम का है, कहते हैं ये भी कोई खरीदेगा, ने कहा तौबा करो खरीदेंगे कैसे नहीं, ने कहा ये मकर कौन खरीदेगा, कहा औरतें खरीदेंगी, कौन खरीदेंगी, औरतें खरीदेंगी ये मकर, ऐसा ऐसा मकर करेंगी। अजीज मिस्र की बीवी जो थी उसका मकर क्या था, इन कैद कुन्ना अजीम, कैसी तदबीरें करती थी मकर, और कहा तो फिर ये हसद वाला इतना बड़ा बोरा जो ले जा रहे ये कौन खरीदे, और ने कहा सादिया ये मौलवी है ना, ये कौन खरीदेंगे, ये मौलवी खरीदेंगे, पंड तुम लेके तो जाओ, सारे खरीदार खड़े होंगे और ये है हम में, तो आप ये पढ़ा करें कि अल्लाह हासिद के शर से भी बचा लेकिन मुझे भी हसद करने से क्या कर बचा, कि मैं भी हसद बन जाऊं इससे भी मुझे बचा। और एक हसद है कमजोरी है इंसान की, मेरे तलबा आपको कहता हूं खासकर, ठीक है ना, आप भी तालिब इल्म, जब तालिब इल्म होता है ना बहुत साफ होता है, क्या होता है ये बहुत साफ होता है, लेकिन जब ये पगड़ी बांध लेते हैं ना जिस दिन, तो वो कहता है ठहर जाओ, ठीक है ना, उसके बाद ये फिर अपने आप को समझता है। तो इसलिए हसद से बचे रहो। अब आप कहेंगे कैसे बचेंगे, कभी कभी मैंने गुज़िश्ता एक दर्स में आपको बताया कि हासिद को पहचानने का एक ये भी तरीका है, किसी महफिल में जाओ तो किसी शख्स की तारीफ करो, आपको लग जाएगा अंदाजा, आपको माशाल्लाह फुलां यार मजा आ गया, उसके पास गए ऐसा था ऐसा था, तो ये जब उसकी तारीफ का मौका है तो भाई तू पास कर या बर्दाश्त कर या कह के वाकई हाँ वाकई वो काबिल तारीफ है अच्छा आदमी, तो ये उधर अपनी तारीफें शुरू कर देगा, भाई तारीफ उसकी हो रही है और ये उधर क्या रहा है, और जी मैं भी इस तरह करता हूं मेरा काम ही है, वो ये उधर अपने जो है बारूद बेचने लग जाएगा, अपना सौदा बेचने लग जाए, समझ जाओ कि इसको हजम नहीं हो रही, समझ आ रही। दूसरा तरीका ये, या ये करेगा या ऐसा करेगा, किसी की तारीफ हो रही ठीक है तो अच्छी भली गुफ्तगू चल रही होगी, लेकिन जब उस शख्स की तारीफ फौरन मौजू बदल दे, कोई रब्त ही नहीं होगा, ऐसी कोई बात ला मारेगा कि आपकी सारी बात क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, कहीं और की बात उठा के वो मौजू शुरू कर देगा, हम कब निकलेंगे इससे। क्या अल्लाह किसी को दे तो हासिद ले सकता है, मैं तो अक्सर कहता हूं कि हसद करोगे तो कुछ न पाओगे, हसद करोगे तो कुछ न पाओगे, शुक्र करोगे तो गिन न पाओगे, हाँ हसद न करो शुक्र करो गिन नहीं पाओगे, इतना मालिक नवाज देगा। और हमारे मैं अपने पठान फैमिली में से मेरा ताल्लुक है, मैं उनसे कहता हूँ, मैं कहा पठान सारी जिंदगी लगा हुआ है अपने पड़ोसी के पैसे गिनता है, अपने भाई के पैसों का हिसाब करता रहता है, क्या उसके पास इतने होंगे, उसके पास इतने होंगे, ठीक है ना, ओ भाई किस मरज में हम मुब्तला हैं, दूसरे के गिनते हो, ये हसद की वजह से हमारा बेड़ा गर्क। मिन शर हासिदिन इज़ा हसद, सबसे पहले हसद इबलीस ने किया आदम अलैहिस्सलाम से, फिर जमीन पे सबसे पहले काबील ने हसद किया हाबील के साथ, मक्के के मुशरिकीन ने अबू जहल ने हसद किया इमामुल अंबिया मुहम्मद
محمد الرسول اللہ کے ساتھ, اور کیا حسد تھا کہ جی اللہ کو قرآن اتارنا تھا تو مکہ جتنا بڑا شہر, طائف جتنی بڑی بستی, اللہ ان دو بستیوں کے کسی لیڈر امیر آدمی پہ قرآن اتار دیتا, یعنی اشارہ تھا کہ مکہ میں میں ہوں مجھ پہ اتار دیتا, طائف میں بنو ثقیف کے کسی سردار پہ اتار دیتا. رب نے کہا کیا تو میرے خزانوں کا مالک ہو گیا ہے یا اس پہ چوکیدار لگ گیا جس کو تو چاہے گا دیتا جائے گا؟ یہ بیماری ہے دوستو. علاج کیا ہے؟ کبھی سوچو, حسد پیدا ہو جائے آ جائے ایک شخص سے, اس کے باوجود بھی آپ بدعا نہیں دیتے. حسد پیدا ہے اس کے باوجود کھڈا نہیں کھودتے. حسد اتنا ہے کہ آپ کا دل کرتا ہے اس کو کچا کھا جاؤں, لیکن اس کے باوجود بھی اس کو پیار سے ملتے ہیں, محبت سے ملتے ہیں. دل کرتا ہے کہ کسی محفل میں بیٹھ کے اس کے کپڑے اتار دوں, اتنا حسد ہے, لیکن اس کے باوجود بھی اس کی تعریف کرتے ہیں. یہ آپ کے حسد کا علاج ہے, اس کو کیا کرے گا؟ کم کرے گا. سمجھ آ گئی؟ اور حسد کو مٹانے کا یہی طریقہ ہے, دل کہتا ہے برا کہو, اب دعائیں کرنے لگ جاؤ. مجھے ایک عالم ملا, کہنے لگا ایک دن آپ اس کے بارے میں, دل میں مجھے محل پیدا ہوئی حسد. کہتے ہیں ایک شخص نے اتنا پیش کیا, خود ہی منہ پہ سامنے آ کے کہا, کہتے ہیں میں نے رات کو اٹھا اور میں نے رات کو اٹھ کے کہا, اللہ جتنا اس شخص نے بتایا ہے اللہ اس سے کئی گنا اس کو اور نواز دے. ہمارے حسد کا علاج یہ ہے, ما خلا جسد من حسد. اور کسی نے کیا ہی کہا کہ لا الحسود لا یسود, الحسود لا یسود, حسود بے سود رہے گا, کبھی اس کو قیادت سیادت نہیں ملے گی. اور حسن بصری نے کتنا ہی پیارا جملہ کہا, وہ کہتے ہیں لیس للملوک صدیق ولا للحسود راحت, لیس للملوک صدیق وليس للحسود راحة. بادشاہوں کا کوئی دوست نہیں ہوتا. اب آپ کہیں گے بادشاہ کے تو بڑے دوست ہوتے ہیں آگے پیچھے. او میرا دوست, وہ بادشاہت کے مزے لوٹنے کے لیے ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ وہ سب مفاد کے ہوتے ہیں. جس وقت مفاد گیا کوئی بھی نہیں پوچھتا. اور لیس للحسود راحة, حسدگر کو کبھی راحت نہیں ملتی. حسدگر نہ رات کو چین سے سو سکتا ہے نہ دن کو چین سے سوکتا ہے, اس کو آگ لگی ہوتی. حسد کو بد دعا نہ دو, بد دعا دو گے شوگر میں مبتلا ہوگا, بد دعا دو گے کسی اور بیماری میں. فرمایا جس بیماری میں وہ مبتلا ہے اس سے زیادہ مہلک کوئی اور بیماری نہیں ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا خصلتان لا یجتمعان فی قلب عبد, دو خصلتیں کبھی کسی مومن کے دل میں, بندے کے دل میں جمع نہیں ہو سکتی. کون سی؟ فرمایا الایمان والحسد, ایمان اور حسد. اب آپ کہیں گے کہ مومن ہی تو حسد کر رہا ہے, تو اشارہ سمجھو, اس حدیث کا حل سمجھو کہ اگر دل میں جگہ حسد کو دے گا تو ایمان آہستہ آہستہ کیا کرنے لگ جائے گا؟ کوچ کرنے لگ جائے گا. اور اگر دل میں ایمان کو ٹھکانہ دینا چاہتا ہے تو پھر دل سے حسد کی میل نکال. حسن بصری کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا حضرت کیا مومن کے دل میں بھی حسد آ سکتا ہے؟ فرمایا او سادیا سورہ یوسف پڑھنا, برادران یوسف مومن ہی تو تھے کہ اپنے بھائی سے حسد کر رہے تھے. وہ کون تھے؟ کافر تو نہیں تھے نا, مومن تھے. اور مومن کے ساتھ نبی زادے تھے. کیا صاحب زادے نہیں, کیا نبی زادے تھے, تو ان کے دل میں بھی حسد پیدا ہو سکتا ہے. تو ہم اور آپ کہیں میرا دل بڑا صاف ہے, نہیں, دعا کرو اللہ کیا کر دے اس کو صاف کر دے, اس کی منجائی کرتے رہا کر. اتنا قریب اللہ نے رکھا ہے کہ ہر وقت, زیادہ دیر نہیں لیتے, ایسے جھانگ کے دیکھ لو پتہ لگ جائے گا, ٹھیک ہے نا. کسی نے کسی عالم سے پوچھا کہ حضرت تقویٰ کیا ہے؟ انہوں نے کہا تقویٰ یہ ہے کہ تیرے دل کے اندر جو کچھ ہے نا یہ سارا کھول کے ایک پلیٹ میں رکھ دیا جائے اور تجھے کہا جائے کہ یہ پلیٹ لے کے بازار میں یوں گھوم کے آ, اور تو گھوم کے آنے پر شرمندہ نہ ہو تو سمجھو تیرا دل تقوی سے بھرا ہے. اور اگر اندر کا گند کھول کے پلیٹ میں رکھا جائے اور آپ کو کہا جائے اس کو لے جا, تو جدھر لے کے جاتے ہوئے تو شرمسار ہو تو سمجھ جا جس دل کو مخلوق کے سامنے نہیں لے جا سکتا اس دل کو رب کے سامنے کیسے لے کے جائے گا.
जी तो फरमाया हुआ मिन शर हासिद इज़ा हसद कुल औजु बिरब्बिन नास सूरह नास कुल औजु बिरब्बिन नास कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ बिरब्बिन नास लोगों के रब के मलिकिन नास लोगों के बादशाह की इलाहिन नास लोगों के इलाह और माबूद की पनाह में आता हूँ मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास हर वसवसा डालने वाले के शर से अल वसवास किसके शर से वसवास क्यों कहा यानी बार बार वसवसा डालने वाले के शर से कौन सा वसवास अल खन्नास जो वसवसा डाल के पीछे हटता है क्या हटता है पीछे हटता है कैसे पीछे हटता है मौका तलाश करता है वसवसा डालता है जब आप अल्लाह की याद पना और जिक्र में मसरूफ होते हैं ये पीछे हट जाता है जो ही मौका मिलता है फिर अपना काम करने लग जाता है तो इसके शर से पना मांगो और तीन शर यहां एक ही जिक्र किया है शर क्या है ऊपर की सूरत में शर चार जिक्र किए रब की सिफत एक जिक्र की है वो शर दुनिया के साथ ताल्लुक रखते थे और इधर अल्लाह की सिफात कितनी जिक्र की है रब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास रब की तीन सिफतें जिक्र की हैं और शर वो एक इतना भारी है कि उसका ताल्लुक आखिरत के साथ है वो दिल में वसवसा डाल के तेरा ईमान बर्बाद करना चाहता है तो उसके लिए तीन सिफात जिक्र कर दी अल्लाह की कितनी उतना पना भी मजबूत होनी चाहिए फरमाया औजु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास और ये नास नास भी पांच मर्तबा है ठीक है सूरत में लेकिन पहले तीन मर्तबा में तीन मराहिल की तरफ इशारा है कि औजु बिरब्बिन नास जब तू बच्चा होता है तो जो तेरे तरबियत की जरूरत होती है रब्बिन नास वहां रब का लफ्ज जिक्र किया है क्योंकि बच्चे को किसकी जरूरत है तरबियत की और जब जवान हो जाता है उस वक्त को कहता है हम चूहा दीगर ने मेरा सीना निकला हुआ पहलवान हूं मैं जोर आ गया ना ताकत आ गई जवानी आ गई हमारी हिंदको की बोली में कहते हैं जवानी पेड़ा ते भी आई है तो उन्हें भी सिर चाया है भेड़ जो होती है सारी जिंदगी उसने सर नीचे किया होता है कहते हैं लेकिन जब वो उस पर भी जवानी आती है तो वो भी तो चीज ही ऐसी है तो जब तू जवान होता है तो उधर लफ्ज क्या जिक्र किया मलिकिन्नास ज्यादा आकड़ नहीं तेरे ऊपर एक ताकतवर मालिक मौजूद है हाँ तू अपने मालिक नहीं बना मालिक मौजूद है और फिर इसके बाद बुढ़ापा आता है उधेड़ उम्र आती है सारे सहारे टूट जाते हैं हर तरफ से बंदा औलाद भी कहती है टोखा टोखा करके बस ये बाप है तंग किया हुआ है घर में हैं खांसता रहता है मस्जिद में भी परेशानी है बस हर काम में दखल अंदाजी दे रहा है अब इसका क्या काम है बूढ़े का हम जवानों की महफिल में आके हमारी हर बात में टांग अड़ा रहे हैं और वो भी बेचारा परेशान हो जाता है ना बच्चे मानते हैं ना दूसरे मानते हैं बीवी भी कहती है बुढ़ा है बच्चों को कहती है बुढ़े हैं समझाओ ठीक है ना तो बेचारा सब तरफ से जमा तो अल्लाह ने बताया मेरा बंदा जब सारे सहारे टूट गए परेशान ना हो इलाहिन्नास सब तुझे छोड़ देंगे एक जात आज भी है जो तुझे नहीं छोड़ेगी वो तेरा इलाह है कौन है इला है ठीक है और फिर इधर सबको लगाया इसके साथ औजु के साथ तो मतलब क्या है जब तू बच्चा है तब भी रब की पनाह का मोहताज है जब तू जवान है तब भी रब की पनाह का मोहताज है जब तू बूढ़ा है तब भी किसकी पनाह का मोहताज है ये जुमले कहते हुए भी आपका अकीदा ठीक नहीं हुआ इधर कहते हो अल्लाह मेरी मेरा बचपना तेरी पनाह में मेरी जवानी तेरी पनाह में मेरा बुढ़ापा तेरी पनाह में हाँ मेरी कोठी जो है वो काली लीर के पनाह में गाड़ी छोटी जूती की पनाह में 10-20 लाख की 50 लाख की करोड़ की गाड़ी ली आगे जूती लटक रही हो भाई क्या कर रही है जी बस ये नजर बद से वो उसके पना में दी कोठी बना के कटवी उल्टी करके रखती काली काला कपड़ा लटका दिया है मैं एक जगह बाल छोटे करवाने गया
तो जैसे उस चेयर पे बैठा तो ऐसे मेरी नजर पड़ी तो ऊपर उसने घोड़े की नाल लगाई हुई है। सोचता रहा ये कोई फ्रेम भी नहीं है, कोई सिंदरी भी नहीं है, कोई ऐसी चीज नहीं है, इसका क्या मकसद है। मैंने कहा भाई ये क्या चीज है। कहने लगे जी बस छोड़ें जी। मैंने कहा बताओ। कहने लगे जी इसमें बड़ी बरकत रखी है, ये बरकत है, रोजी में बरकत होती है। मैंने कहा अल्लाह के बंदे दिमाग खराब है तेरा, कभी तो कोई अच्छी सोच रखा करो अपने मालिक के मुताले। हर मकाम पे तुझे रोजी देता है, तूने बरकतें और रोजी अब घोड़े के नाल में देख ली। ये अगर इतना का कमाली चीज होता तो ये घोड़े के पांव के नीचे क्यों फिसलता। रेडियो का एक प्रोग्राम चल रहा था, कभी कभी पठान बड़ा कमाल करते हैं। रेडियो पे प्रोग्राम चल रहा था, मैं सुन रहा था, वो गिदड़ सिंगी के कमालात जिक्र कर रहे हैं। किसके? ये गिदड़ सिंगी जिसके पास होती है उसमें ये कमाल है, उसमें ये कमाल है, ये है। अब फोन भी आ रहे, कहते हैं जी गिदड़ सिंगी में ये भी कमाल होता है। एक पठान ने कहा बंद करो इस बकवास को, लोगों का अकीदा मत खराब करो। गीदड़ सिंगी में अगर कमाल होता तो वो गीदड़ जंगल का बादशाह होता, हमारी चोरी की मुर्गियां ना खाता। समझ आ गई? चोरी की मुर्गियां लोगों की ना खाता अगर उसमें कोई कमाल होता। किधर अकीदे जाके रखते हो तुमने? फरमाया आऊज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवसा डालने वाले के शर से, अल खन्नास जो पीछे हटता है, अल्लज़ी वसवसु फी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास, वो जो वसवसा डालता है लोगों के सीनों में, मिनल जिन्नति वन्नास जिन्नों में से और इंसानों में से। चूंकि सीना कहा दिल नहीं कहा, हालांकि वसवसा दिल में पड़ता है, सीने में नहीं पड़ता। तो भाई दिल तो एक खजाना है, संदूक है, और ये सीना उसका कमरा है। अल्लाह बतलाते हैं संदूक की हिफाजत ना मांग, उस पूरे कमरे की हिफाजत मांग जिसमें खजाने का संदूक पड़ा है। समझ आ गई? हाँ, ये दिल कीमती खजाने का संदूक जिस कमरे सीने में पड़ा है, उस पूरे कमरे की बिल्डिंग की पनाह, उसको अल्लाह की पनाह में दे, उसको बचा शर से। फरमाया आओ फातिहा का तर्जमा कर लेते हैं ताकि शैतान तो खुश ना हो ना कि जी बस कुरान बंद हो गया अब छुट्टी है। तो हम ये कहते हैं कि हमारी छुट्टी नहीं है, छुट्टी उसी दिन होगी जब आंखें बंद हो जाएंगी और हैं थोड़ी बांध दी जाएगी, कहेंगे छुट्टी हो गई ले जाओ कब्रिस्तान। उससे पहले मोमिन की छुट्टी। हमारे उगी वाले खतीब साहब, अल्लाह उनकी जिंदगी में बरकतें डाले, इस वक्त कोई 90 साल की उम्र में, इतनी उम्र का बूढ़ा आदमी, निसफ सदी से कोई 60-70 साल से ऊपर हो गए कुरान की तफसीर बुखारी मुस्लिम मीरास पढ़ाते हैं, अब भी पढ़ा रहे इस पीराना साली में कि बंदे पकड़ते हैं कांपते हैं। तो उनको कहते थे कि छुट्टी, कहते हैं छुट्टी एक ही दिन होगी। तलब इलम क्या हजरत आप बीमार है? कहते हैं बस एक ही दिन छुट्टी होगी, जिस दिन छुट्टी होगी समझ लेना खतीब साहब चल गए। तो हम छुट्टी नहीं करते, हम आगाज करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आलमीन तमाम सिफाते कार साजी लिल्लाह अल्लाह ही के लिए, या दूसरा माना कि अल्लाह की मुनासिब तारीफें अल्लाह ही के लिए। रब्बिल आलमीन जो रब है तमाम जहानों का, अर्रहमान अर्रहीम जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, मालिकी यौमिद्दीन मालिक है रोजे जजा का, इय्याका नअबुदु खास तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्ताईन खास तुझ ही से मदद मांगते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम अल्लाह हमें मजबूत कर दे सिराते मुस्तकीम पर, दिखाया तो तूने है सिराते मुस्तकीम, इसलिए तो कुरान के सामने बैठे हैं, इसीलिए तो घरों से आके तेरे घर में बैठे हैं, अब दिखाए हुए रास्ते पे तू क्या कर दे। तो अल्लामा खाजिन माना करते हैं अल्लाहुम्मा हदीना फिल इस्तिक्बाले कमा हदीतना फिल हाले।
अल्लाह आइंदा भी हमें हिदायत पे जमाए रख, जिस तरह अब तूने हिदायत अता की है। और अल्लामा कुर्तबी इमाम कुर्तबी माना करते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए सब्बितना अल सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह सिरात मुस्तकीम पे साबित कदमी अता कर दे। और इमाम नसफी मदारिक वाले माना करते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम आदिम हिदायतना, अल्लाह हिदायत तू तूने दे दिए आदिम हिदायतना, अल्लाह इस हिदायत को अब दवाम बख्श दे। क्या दे? तो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीन अनअमत अलैहिम, रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया है, तेरे इनाम याफ्ता बंदे अल्लाह उन्हीं के रास्ते पे चला। वो कौन है? उलाइक मअल्लज़ीन अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन वहसुन उलाइक रफीका, नबियों के रास्ते पर, सिद्दीकीन के रास्ते पर, शुहदा के रास्ते पर, सालिहीन के रास्ते पर, अल्लाह नबियों के रास्ते पे चला, अल्लाह सिद्दीकीन के रास्ते पे चला, सारे सहाबा सिद्दीकीन हैं। क्या हैं? तो गोया आप सिद्दीकीन का रास्ता मांगते हैं, क्योंकि कुरान कहता है उलाइका हुमुस सिद्दीकून, सहाबा सारे सिद्दीकीन है। और अहमद जमशेद कहता है सहाबा सारे सिद्दीकीन है, मगर सिद्दीक अकबर एक है जो अबू बकर सिद्दीक है। तो अल्लाह हमें सिद्दीकीन के रास्ते पे चला, शुहदा के रास्ते पे चला, जिन्होंने तेरी दीन और तौहीद पे जानों के नजराने दिए हैं। फारूक आजम शहीद हैं, उस्मान गनी शहीद हैं, अली अल मुर्तजा शहीद हैं, हजरत हसन रजी अल्लाह तआला नो क्या हैं शहीद हैं, हजरत अमीर हमजा शहीद हैं, समझ आ गई। बदरीन ओहद के शुहदा, अल्लाह हमें शुहदा के रास्ते पे चला। और आखिर में वस्सालिहीन, अल्लाह जितने भी सालिहीन हैं हमें उनके रास्ते पे चला। गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम, कौन से इनाम याफ्ता के रास्ते पे? फरमाया जिन पे गजब नहीं हुआ। हाँ, ताकि कोई खुशफहमी में ना रहे कि जी यहूदी कहे जी इनाम याफ्ता तो हम हैं। कराची के अंदर एक मुनाजरा देखा है, कुल्लू का चरखा मुनकर हदीस एक मौलवी के साथ मुनाजरा करता है, वो कहता है अनअमत अलैहिम, ये उम्मत कहता है अनअमत अलैहिम, फातिहा में कहते हो अनअमत अलैहिम, बकरा में आगे कहते हो या बनी इसराइल अज़कुरु निअमती अल्लती अनअमत अलैकुम, कहते हैं इनाम याफ्ता तो बनी इसराइली है, कहते हैं फातिहा के बाद खुद ही कुरान कहता है कि अनअमत अलैकुम, मैंने तुम पर इनाम किया, तो तुम बनी इसराइल की दुआ मांगते हो उनके पीछे। मैंने कहा किसने आपको ये माना बताया है? इसलिए हम ये माना करते हैं, मैंने दोनों माने शुरू में तहकीक की, वो क्या है कि रास्ता उन लोगों का जिन पर तूने इनाम किया। या अल्लाह इनाम याफ्ता कौन से हैं? फरमाया गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम, वो इनाम याफ्ता जिन पे गजब, यहूदियों पे इनाम हुआ, लेकिन साथ ही कुरान कहता है वबाऊ बिगज़बिन अला, और हम जिन्हें इनाम याफ्ता का रास्ता मांगते हैं जिन पे कभी भी गजब नहीं हुआ, वलज़्ज़ालीन और जो ना गुमराह हुए। आमीन, अल्लाह हमारी दुआ कबूल फरमा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए व इमामिल मुरसलीन وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. يا الله يا رحمن يا رحيم يا صمد يا حي يا قيوم يا مهيمن يا رب يا رب يا رب لك الحمد كله ولك الثناء كله ولك الشكر كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا يا الله ہماری حاضری قبول اور منظور فرما مولا کریم جن طلباء کرام نے
قرآن کریم کا ترجمہ پڑھا ہے اللہ ان کا یہاں آنا بیٹھنا قبول فرما اللہ ان کے سینوں کو علوم نبوت سے منور فرما اللہ ان کے سینوں سے خیر کے چشمے جاری فرما اللہ اس ملک اور قوم اور دین کی خدمت کرنے والا بنا اللہ ایسا بنا دے اللہ اے اللہ ایسا بنا دے کہ ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں عزت کا سبب بن جائیں اے اللہ ہمیں شرمندگی اور رسوائی سے محفوظ فرما دورہ تفسیر کے جتنے بھی احباب معاونین تھے اللہ ان کو دنیا اور آخرت کی خیر اور برکت نصیب فرما اس مسجد کے متولی حاجی عبد الحمید صاحب بیمار ہیں اللہ ان کو صحت اور تندرستی عطا فرما مولانا امین صاحب جو پچھلے کئی سالوں سے تین سالوں سے ہمارے ساتھ دورہ تفسیر میں شریک ہوتے تھے بیمار ہیں اللہ انہیں صحت اور تندرستی نصیب فرما اس دفعہ ہمارے ساتھ ماسٹر عبد الرشید صاحب جو بیماری کے باوجود بھی دورہ تفسیر میں آتے تھے اللہ انہیں بھی صحت اور تندرستی نصیب فرما ہمارے ان بچوں کی خدمت کرنے والے بھائی علی چند صاحب ان کے والد بھی کئی مہینوں سے صاحب فراش ہیں بیمار ہیں دعا فرمائے اللہ انہیں بھی صحت اور تندرستی نصیب فرمائے یقیناً مجھے کئی احباب نے دعاؤں کی درخواست کی ہے ہمارے بھائی ہیں دوست ہیں بہت ہی حاجی عابد علی صاحب جو غازی سے ایک گھنٹے کا سفر طے کر کے جمعوں کے لیے بھی آتے ہیں پھر طلبا کے ساتھ محبت اور ان کی خدمت کے لیے بھی آتے رہے اللہ ان کی جانوں میں مالوں میں بچوں میں بھائیوں میں کاروبار میں اللہ برکتیں نصیب فرما بہت سارے ایسے احباب ہیں جنہوں نے فون پر ہوئے ہیں دعا کی درخواست کی ہے آپ لوگوں سے دعا فرمائیں اللہ تمام بے گناہ قیدیوں کو اللہ رہائی نصیب فرما ان کو اپنے علاقے ملک اور گھروں کو آنے کی توفیق عطا فرما اور جو پردیس میں پھنسے ہوئے مسافر ہیں اللہ ان کی حاجتیں پوری فرما ہمارے دیگر علماء ہیں بہت سارے میری دائیں طرف میری بائیں جانب مولانا حسین عبد متقی صاحب مولانا محمد وزیر توحیدی صاحب مولانا دیگر ان کے احباب ڈاکٹر صاحب یہ ملاکنڈ ڈویژن سے ہمارے پاس یہاں آج کی آپ کی دعائیہ تقریب میں شرکت کے لیے آئے ہیں ہمارے حاجی طارق صاحب طارق خٹک صاحب قاری جنید صاحب یہ اسلام آباد سے آئے ہیں صرف اس محفل میں شرکت کے لیے اور آپ لوگوں کی حوصلہ افزائی کے لیے جو جو بندے کسی کا نام یاد تھا نہیں تھا جو آیا ہے میرے مالک کسی کو بھی محروم نہ کر اللہ اللہ روزے کی حالت میں تجھ سے التجا کرتے ہیں ہماری حاضری قبول فرما اللہ قرآن کریم کا خادم بنا دے ہمارے کیمپ سے علماء ہیں افغان کیمپ مہاجرین کیمپ سے دورے میں بھی آتے رہے مولانا حبیب اللہ صاحب ان کی ٹیم اور خدمت بھی کرتے رہے اللہ اپنی شان کے مطابق ان کو بدلے عطا فرما اے اللہ ملک پاکستان کی حالت پہ رحم فرما اس کے باسیوں پہ رحم فرما اے اللہ یہاں بے روزگاری کا خاتمہ فرما اللہ جو بے روزگار ہیں انہیں حلال کا روزگار عطا فرما اے اللہ ملک پاکستان کو سلامیت دے سلامتی دے اے اللہ حرمین کی حفاظت فرما اور حرمین کے ساتھ تعلق رکھنے والے جتنی بھی بروئے زمین پر مساجد ہیں مدارس ہیں اللہ ان کی حفاظت فرما علماء اسلام کی عزتیں اور ان کا بول بالا فرما اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرما وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اور خصوصاً ایک دوست ہیں ہمارے ملک شبیر صاحب گزشتہ روز ان کا بھائی انتقال کر گیا ہے اللہ ان کو بھی غریق رحمت فرمائے وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین